मैं नई नवेली अपनी धनों को लेके पहुंचा जंगल गया तो मैंने मार लिया जंप मारते ही साथ में मैंने मार लिए बैक टू बैक सपाटे मारने के बाद देखा तो शाम हो गई थी। सूर्य भगवान को प्रणाम करने के साथ मैं पहुंचा घर पे आया तो काफ़ी शाम हो चुकी थी। वहीं देखा तो दादी श्री और अंजलि और साथ में कटप्पा जो कि आग का लुत्फ कटप्पा चाय का लुत्फ भी साथ में ले ही रहा था। उसके बाद मेरे पास आ गया एक पेशेंट के लिए फटाफट मैंने बना दी जो कि दवाइयाँ बना ही रहा था। तो देखा तो मैं ट्रैक्टर लेके पहुंच गया मार्केट में मैंने डलवाई ट्रैक्टर में फ्यूल डलवा के आया तो मैं और कटप्पा चल दिए इंजन को लेके जो कि खेतों में पहुंचे तो इंजन देखा तो वहाँ भारी भरकम एक लकड़ी पड़ी। लकड़ी को हटाने के बाद हम लोगों ने इंजन की सेटिंग बैठाना चालू कर दी मगर इंजन सेट नहीं बैठ रहा था। उसके बाद हम लोगों ने इंजन को सेट किया और रास्ता खोद के हम लोगों ने पाइप के लिए नहीं करते मिनी ब्लॉक को एंड